हेलो गाइस, वेलकम टू फार्मा केयर चैनल। तो आज हम जानने वाले म्यूकोलाइट सिरप के बारे में। इसका उपयोग खांसी को कम करने के लिए और बलगम पतला करने के लिए, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, फेफड़ों में जमाव, इसके लिए यूज किया जाता है। इसमें जो ड्रग है तो उसका नेम एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड करके है। एम्ब्रोक्सिल बलगम को पतला करता है ताकि उसे आसानी से खांसी के जरिए बाहर निकाला जा सके। यह श्वसन मार्ग को साफ करता है। इसका डोज बच्चों और बड़ों के लिए अलग होता है। आमतौर पर डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा दिन में 2-3 बार दी जाती है। इसे भोजन के बाद लेना बेहतर होता है। एलर्जी होने पर इसका उपयोग ना करें और प्रेगनेंसी में अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार ही म्यूकोलाइट सिरप का यूज करें।